हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बनाएंगे गोभी से बनी हुई बहुत ही यूनिक रेसिपी। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने 2 गोभी लिया हुआ है। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हैं। और गोभी को अच्छे से ये पीछे का जो इसका डंठल होता है उसको काट के हम अलग कर लेंगे। सारी गोभी को बढ़िया से साफ कर लेंगे और इसको छोटे छोटे टुकड़ों में हमें तोड़ लेना है। ऐसे करके बढ़िया से तोड़ लें। गोभी को बढ़िया से अंदर तक चेक कर लें कि कहीं ख़राब तो नहीं है, कीड़े तो नहीं लगे हैं। अच्छे से देख लें। यहाँ पे मैंने सारी गोभियों को अच्छे से छोटे छोटे टुकड़े में तोड़ लिया है। अब इसे हमें 2-3 बार साफ पानी से अच्छे से धुलेंगे। ऐसे सारी गोभियों को हमें धुल लेना है। धुल के अलग बर्तन में निकाल लेना है। सारी गोभी को मैंने धुल लिया है। वापस से उसी पतीले में मैंने ट्रांसफ़र कर दिया है और 2 गिलास के लमसम मैंने पानी डाला है। इसको मीडियम फ्लेम पे हमें बॉईल करना है। 5 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर गोभी को हमने बॉईल कर लिया है। ऐसे चम्मच की मदद से आप चेक कर लें 1-2 बार। गोभी को हमें आधा ही पकाना है, पूरी तरीके से नहीं पकाना है। गोभी हमारी बॉईल हो चुकी है। अब हम इसे निकाल करके बाहर ठंडा कर लेंगे। गोभी हमारी ठंडा हो चुकी है। अब इसे हमें मैश कर लेना है। इसको हमें दरदरा ही मैश करना है, एकदम से मैश नहीं करना है। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई लिया है। कढ़ाई गर्म हो चुकी है हमारी। अब मैं इसमें 1 चम्मच के करीब भर के घी डाल रही हूँ। जब घी बढ़िया से मिल जाए तो इसमें जो हमने मैश करके गोभी रखा हुआ था उसको डाल देंगे। मैश की हुई सारी गोभी को डाल करके हमें इसे भूनना है। इसे 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर बिल्कुल धीरे से भूनना है। इसको ज़्यादा हाई फ्लेम ना रखें, नहीं तो ये जल जाएगा। इसको ऐसे ही अलट पलट के हमें भूनना है। कुछ इस तरीके से जब दिखने लगे, ये बढ़िया खिला खिला दिखने लगे, तो इसमें हमें दूध डाल देना है। यहाँ पे मैंने आधा लीटर दूध लिया है। आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से ले सकते हैं। दूध डाल के हमें इसे 6 से 7 मिनट तक हमें मीडियम फ्लेम पर पकाना है। 6-7 मिनट बाद हमें इसमें चीनी ऐड करना है। यहाँ पे मैंने 1 पाव चीनी लिया है, उसे ऐड कर देंगे और इसको फिर मीडियम फ्लेम पर बढ़िया से पकने देंगे और चलाएंगे ऐसे ही। चीनी हमारी मेल्ट हो जानी चाहिए बढ़िया से। जब ऐसे बॉयल आ जाए तो इसमें आप ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं। यहाँ मैंने किशमिश और बादाम और थोड़ी सी गरी पिसी हुई लिया है, उसे ऐड किया है। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स हो आप ऐड करना चाहते वो ऐड कर सकते हैं। इसमें ऐड करके इसे फिर से ऐसे ही चलाएंगे अच्छे से और मीडियम फ्लेम पर ही हमें पकने देंगे 2-4 मिनट तक। एक बार आप लोग मेरे तरीके से बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। एक बार ज़रूर बनाइएगा और फिर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसी लगी है। 3 से 4 मिनट तक हमें मीडियम फ्लेम पर इसे ऐसे ही पकाना है। यहाँ पे हमारी गोभी की खीर बनकर रेडी है। देखिए बढ़िया से पक चुकी है। देखने में कितनी बढ़िया लग रही है। ये खाने में और ज़्यादा टेस्टी है। इसे हम ठंडा कर लेंगे। ठंडा करके बढ़िया से हम सर्व करेंगे। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार आप लोग बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड शेयर करें।